श्रीमद् होम रेमेडीज में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि खराटे लेना क्या है, इसके लक्षण क्या हैं, कारण क्या है और इसके घरेलू उपचार क्या हैं। सोते वक्त सांस के साथ तेज आवाज और वाइब्रेशन का जोर से आना खराटा कहलाता है, स्नोरिंग कहलाता है। खराटे लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब ये बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, जिससे बीपी बढ़ जाता है। शरीर में ऑक्सीजन कम होते ही दिल को ऑक्सीजन के लिए ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। जब यह समस्या बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। कई बार रात को व्यक्ति सही सोता है, लेकिन सुबह पता चलता है कि हार्ट अटैक से मौत हो गई। इसकी वजह सांस की दिक्कत हो सकती है। कई बार खराटों की समस्या दिमाग पर भी असर डालती है। शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से दिमाग पर बेवजह दबाव पड़ जाता है, जिससे स्ट्रेस का आशंका काफी बढ़ जाता है। नाक में रुकावट होने पर जब कोई शख्स मुंह खोलकर सोता है तो बिना छनी हवा मुंह के रास्ते व्यक्ति के अंदर जाती है, जिससे फेफड़े को नुकसान होता है। रात को नींद पूरी न होने पर दिन भर आलस और थकान महसूस होती है। चिड़चिड़ापन और नाखुशी भी नजर आती है। इससे उसका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। वजन बढ़ने से और ज्यादा खराटे आने लगते हैं। कई बार खराटे हल्की आवाज में आते हैं, लेकिन अक्सर ये आवाजें इतनी तेज और कठोर हो जाती है कि साथ सोने वाला शख्स की नींद उड़ जाती है। खराटों का इलाज समय पर नहीं किया जाए तो यह स्लीप एपनिया की वजह बन सकता है। अभी इसके लक्षण क्या है? स्नोरिंग या खराटे लेने का जो लक्षण है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सुबह उठने पर गले और नाक का सूखा होना, दिन के समय भी नींद महसूस होना, छोटे छोटे कानों के बाद भी थकान महसूस होना और आलस आना, गले और नाक से तेज आवाज निकलना, सोते वक्त मुंह खुल जाना और हवा निकलना। अभी मैं आपको इसको बताऊंगा एक नॉर्मल सा उपचार और कारण। पहले मैं आपको कारण बता देता हूं। इसका सबसे बड़ा कारण है, ज्यादातर लोगों को लगता है कि खराटे आने की वजह से ज्यादा थकान है, इसलिए वे इसे अनदेखा कर देते हैं। इससे समस्या जो है आगे चलकर गंभीर हो जाती है। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट खराटे आने की मुख्य वजह है। गले के पिछले हिस्से के संकरे हो जाने पर ऑक्सीजन संकरी जगह से होती हुई जाती है। कभी कभी जो लोग खराटे लेते हैं तो बाजू में जो लोग सोते हैं उन्हें काफी परेशानी होती है और जनरली इरिटेशन जैसा हो जाता है। अभी आसपास के जो टिश्यूज हैं वो वाइब्रेट होते हैं, इसी से खराटे आते हैं। कई बार लोग पीठ के बल सोते हैं, जिससे जीभ जो है वो पीछे की तरफ हो जाती है, तालू के पीछे यूवल पर जाकर लग जाती है, जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट आने लग जाती है। इससे सांस के साथ आवाज और वाइब्रेशन होने लगता है। नीचे वाले जबड़े का छोटा होना भी खराटे आने का एक कारण है। जब व्यक्ति का जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर उसकी जीभ पीछे की तरफ हो जाती है और सांस की नली को ब्लॉक कर देती है। ऐसे में सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, जिस कारण वाइब्रेशन होता है। नाक की हड्डी टेढ़ी होना और उसमें मांस बढ़ जाना भी स्नोरिंग का रीजन होता है, भी खराटे लेने का रीजन होता है। इसमें भी सांस लेने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है। अभी हम आपको बताते हैं इसके सामान्य जो उपचार हैं। आप सोने की पोजीशन बदलें, नशे वाले पदार्थों से दूर रहें, तकिए के कवर बदलते रहें, रात के समय खाना जो है वो हल्का खाना खाएं, गले की रेगुलर एक्सरसाइज करें, खूब पानी पिएं और शरीर को हाइड्रेट रखें। नाक की हड्डियां में समस्या हो या फिर मांस बड़ा हो तो डॉक्टर का समय रहते ही डॉक्टर से मिल लें। कई बार प्रेगनेंसी में वजन बढ़ने या सोने की स्थिति सही नहीं होने पर भी खराटे आते हैं। ऐसे में करवट लेकर सोना चाहिए। पीठ केवल सोने की बजाय करवट लेकर सोएं, इससे सांस की नली में रुकावट नहीं होती है। सोते समय सिर को थोड़ा ऊंचा करके सोएं।
इससे आपकी जीभ और सांस की नली में रुकावट नहीं आएगी। अगर खराटे आने का कारण ज़्यादा वजन है तो समय रहते वजन कंट्रोल करें, जिम ज्वाइन करें। नियमित योग और एक्सरसाइज करने से वजन को कंट्रोल किया जा सकता है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।